अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं चैंगहोंग रूबा डीसी इन्वर्टर का जो नंबर 1 डीसी इन्वर्टर रैप है। आपको पता है कि डीसी इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर पाकिस्तान में जो भी है वो कंप्लीट डीसी इन्वर्टर्स नहीं होते हैं। यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया गया है कि 4D डीसी इन्वर्टर सीरीज लाइफ टाइम वारंटी ओनली फॉर कंप्रेसर, और इसका मॉडल नंबर है CHRDG41HP। इसमें जो है ना टोटल 3 कलर आते हैं। एक होता है सिल्वर स्टील आता है, ये हता के ग्लास डोर नहीं होता, और ग्लास डोर के अंदर जो है ना 2 कलर्स होते हैं, एक व्हाइट कलर और ब्राउन कलर होता है। और ये माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त इन्होंने रेफ्रिजरेटर जो है ना लॉन्च किया। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इसके अंदर जो है वो क्या क्या है। एक छोटी सी गाइडेंस में आपको देता चलूं कि 4D का क्या मकसद है, ये भी हम आगे बात करेंगे। ठीक है सर, आप मेरे साथ रहिएगा और कंप्लीट आखिर तक वीडियो देखेगा ताकि आपको डीसी इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर की समझ आ जाए कि डीसी इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर है क्या और कंप्लीट कौन सी कंपनी का है। तो ये डीसी इन्वर्टर का देखें, इसका फ्रंट लुक है माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त इन्होंने लुक दिया है इसका, और इसका गिलास भी माशाल्लाह बहुत ही इनोवेटिव है, अच्छा है। और आपको एक चीज मैं बताता चलूं कि डीसी इन्वर्टर इसमें चैंगहोंग रूबा ने खासतौर पे जो भी इनके रेफ्रिजरेटर गिलास हो रहे हैं, इनकी गिलास की जो थिकनेस है, ये जो गिलास की जो थिकनेस है ये माशाल्लाह काफी ज्यादा है बनिस्बत और रेफ्रिजरेटर्स जो हमारे पास पाकिस्तान में कंपनी चल रही है बनिस्बत उनके जो है इन्होंने थिकनेस जो है वो काफी अच्छी दी है। हम इनको देखते भी जाएं और उसके साथ साथ टेक्निकली इन चीजों को थोड़ा सा समझ देते हैं। हम इसको आज खोलते हैं, इसको फ्रिज को इन लुक इसका देखते हैं। माशाल्लाह से इन लुक इसका बहुत ही जबरदस्त इन्होंने दिया है इन लुक। और एक और बात मैं आपको बताता चलूं कि ये है 6 वे। इसके टेक्नोलॉजी के बारे में, हाँ सबसे पहले मैं आपसे बात की थी 4D। 4D का मकसद ये है कि इसमें 4D जो है ना एक टर्म है, उसके थ्रू 4D इसको काउंट किया गया है। कैसे कि डीसी इन्वर्टर कंप्रेसर है कंप्लीट, जो कि बाकी कंपनीज के अंदर कंप्लीट डीसी इन्वर्टर जो है कंप्रेसर नहीं होता है। तो कंप्लीट डीसी इन्वर्टर है, उसके अलावा प्राइस किसी भी कार्ड है जो कि डीसी इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर्स में बाकी कंपनी ने नहीं दिया गया, नाम है डीसी इन्वर्टर का। और उसके अलावा डिजिटल टेम्परेचर कंट्रोल है, जो कि सामने मैं आपको दिखाता चलूं। ये डिजिटल टेम्परेचर कंट्रोल यहाँ से हम कर सकते हैं। इसको है डिजिटल डिस्प्ले, डिजिटल कंट्रोल, ये दोनों चीजें जो है ना वो सेपरेट है। वो हम जब ऑन करेंगे तो आपको बताऊंगा डिजिटल जो है ना वो कंट्रोल इसमें कैसे किया जाता है। इसमें काफी सारे फंक्शंस हैं और ये डीसी इन्वर्टर के अंदर इन्होंने माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीजें दी है। एक तो इन्होंने सबसे अच्छी चीज है कि लाइफ टाइम वारंटी जो है ना कंप्रेसर की दी है, बहुत ही जबरदस्त। यानी कि कंप्रेसर लाइफ में कभी भी खराब हो जाए तो ये लोग चेंज कर देंगे। लेकिन एक बात याद रखिएगा, तो ये सिर्फ 1 टाइम रिप्लेसमेंट कंप्रेसर होता है हर कंपनी का। ये मत समझिएगा कि सारी उम्र हम चेंज ही करते रहेंगे, ऐसा नहीं होता। लेकिन लाइफ टाइम वारंटी का मकसद ये होता है कि 1 टाइम कंप्रेसर रिप्लेसमेंट जो है ना वो कंपनी देती है। तो आज हम चलते हैं ये देखें। और इसके अंदर एक अच्छी चीज ये है कि 6 वे कूलिंग। 6 वे कूलिंग से पहले हम एक और बात करने चाहें। 6 वे कूलिंग से पहले हम ये बताता चलूं कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर 2 टेक्नोलॉजीज को फॉलो किया जाता है। एक इटालियन टेक्नोलॉजी, एक है जैपनीज टेक्नोलॉजी। तो चैंगहोंग रूबा ने क्या किया है, इसने जैपनीज टेक्नोलॉजी को फॉलो किया है। उससे क्या फर्क पड़ता है, क्या फायदा होता है, ये मैं आपको टेक्निकल तौर पर गाइड करूंगा। क्योंकि इसकी हम जब बैक साइड पे जाएंगे तो एक इसमें कैपिलरी लगती है जो कि गैस को जो है ना लिक्विड फॉर्म में जो है ना कन्वर्ट करती है। तो इसकी जो कैपिलरी है उसकी अंदर का डाया जो है ना वो थोड़ा ज्यादा होता है। उससे क्या बेनिफिट है, उससे ये बेनिफिट है कि ये जो चैम्बर है अंदर का, इसको चोक होने के खतरात बहुत ही कम होंगे। मैंने अपनी लाइफ में चाहे कोई भी चैम्बर जो है ना वो नहीं देखा चोक, हालांकि बहुत सारी कंपनी का देखा है। बताऊंगा नहीं आपको क्योंकि सबको पता चल जाएगा, इसलिए तो मैं किसी की वो नेगेटिव पॉइंट पे वो नहीं करना चाहता, सबकी पॉजिटिव पॉइंट बताऊंगा। इसकी भी नेगेटिव पॉइंट इसके अंदर जो होगी मैं बताऊंगा आपको, बिल्कुल क्यों नहीं, कोई झिझक नहीं है इसमें। हम इसके देखें नीचे वाला पोर्शन है, नीचे वाले पोर्शन को देखें माशाल्लाह बहुत जबरदस्त है, बहुत जबरदस्त बड़ी। और एलईडी, एक एलईडी के अंदर 4 बल्ब 3 बल्ब लगाए गए माशाल्लाह, जब काफी रोशनी होती है और बहुत ही जबरदस्त यानी कि रेफ्रिजरेटर इन्होंने बनाया है। इसकी जो गैस किट है, इसको हम गैस किट कहते हैं, सॉरी किट कहते हैं या गैस किट कहते हैं, जो भी बरल गैस किट इसकी जो रिमूवेबल है। आप इसको इजीली जो है ना वो रिमूव कर सकते हैं। एंटी बैक्टीरियल है ये, इसको रिमूव करके आपको वॉश करके दोबारा इसको लगा ले। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताता चलूं कि इसको डीसी इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर को हम अगर सोलर पैनल पे चलाना चाहते तो उसके लिए क्या रिक्वायर्ड होता है। सिंपली इसके लिए सिर्फ 2 जो है ना वो सोलर प्लेट चाहिए होंगी 150 वाट की, और इसके साथ एक कन्वर्टर चाहिए होगा 2, यानी कि सोलर प्लेट के ऊपर आप इसको इजीली रन कर सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छी और पॉजिटिव बात है कि 1 किलो वाट जो हमारे पास 1000 वाट या 720 वाट का यूपीएस होता है उसके ऊपर भी आप इसको चला सकते हैं। 1 kVA के जनरेटर के ऊपर भी रेफ्रिजरेटर को चला सकते हैं। ये एम्पियर बहुत कम लेता है और इसके जो है ना लोड यानी कि ये कम, इसको सिंपली हम कॉमन लैंग्वेज में ये कह सकते हैं कि ये पाजी लोड बहुत काट लेता है। तो ये लोड कम लेता है, तो इसको छोटे से पैनल के ऊपर 150 वाट की 2 प्लेटें लगा के आप इसको
सोलर पैनल पे भी रन कर सकते हैं और छोटे यूपीएस यानी कि 720 वाट या 1000 वाट के यूपीएस के ऊपर भी चला सकते हैं। 6 वे कूलिंग, 6 वे कूलिंग क्या होती है? देखिए यहाँ से मैं आपको बता दूंगा, आपको 4 साइडें नजर आ रही है, 5 साइडें नजर आ रही है, एक लेफ्ट राइट 2 और फ्रंट 3, डाउन 4, टॉप 5। ये 6 वे कूलिंग क्या है यार, ये तो जरा बताइएगा प्लीज। तो 6 वे कूलिंग की मैं आपको एक बात बता दूंगी, 6 साइडों से कूलिंग करता है। वो कैसे करता है? वो ऐसे करता है कि इसमें 5 साइडों के अंदर जो है ना, वो इसके अंदर जो है एवोपरेटर है, और फ्रंट में कहां से आती है? जब पांचों साइडों में कूलिंग बराबर हो जाती है तो इसमें ये होल आपको थोड़े से नजर आ रहे होंगे, इन होल के थ्रू एयर जो है ना वो बाहर आती है और फ्रंट डोर पे भी, फ्रंट साइड से भी ये कूलिंग करता है। और इसका लॉक भी माशाल्लाह बहुत सॉलिड है, बहुत जबरदस्त लॉक दिया गया है माशाल्लाह। और हम इसको बैक साइड, ये हो गया 6 वे कूलिंग। तो हम अभी इसकी बैक साइड पे चलते हैं। बैक साइड पे देखते हैं कि बैक साइड पे उन्होंने क्या दिया है। ये छोटी सी स्पेसिफिकेशन इसकी शीट लगी हुई है, 1.82 एम्पियर लेता है इसका, करंट रेट जो है वो 1.8 है 50। और बहुत जबरदस्त चीज बता दूं आपको, ये बैक साइड में जो शीट आप देख रहे हैं, चमकीली सी, प्यारी सी, खूबसूरत सी, ये जंग से लैस है, इस पे जंग नहीं लगता। ये तो बहुत जबरदस्त बात है इसमें। ये हालांकि ये किसी भी कंपनी में मैंने आज तक नहीं देखी, हो सकता है किसी में हो, लेकिन शायद मेरी नजर न गुजरी हो। तो बहरहाल ये शीट उन्होंने दी, इसको ये स्टील शीट कहते हैं, लेकिन ये बेसिकली है स्टील नहीं, इसमें स्टील और एल्यूमिनियम का मिक्स मटेरियल डाला जाता है ताकि ये सॉफ्ट भी रहे, हार्ड भी ना हो, सॉफ्ट भी रहे। सॉफ्ट के अलावा इसको रंग जो है ना वो ना पकड़ सके। ये इसकी बैक साइड है माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त और खूबसूरत तरीके से बनाया गया है। मटेरियल बहुत सॉलिड और बड़ा जबरदस्त मटेरियल इन्होंने यूज किया है। अच्छा, बैक साइड पे हम चलते हैं। ये इसके अंदर जो है ना, इसका पीसीबी कार्ड के अंदर लगा हुआ है। इसका जो कंप्रेसर है वो है तो चाइना मेड, ये बता दूं आपको, लेकिन इसको कहते हैं यूरोपियन कंप्रेसर भी कहा जाता है। तो ये है मैन्युफैक्चर्ड बाय चाइना है। तो ये हमने इसकी ट्रे हमने बाहर निकाल दी है। ये इसका कंप्रेसर का लुक देख ले माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत जबरदस्त इनोवेटिव तरीके से इन्होंने यहाँ पे फिट किया है। यहाँ पे देखें आप, कोई भी कचरा, कोई अजीब अजीब पाइप लाइनिंग, ये वो जिस तरह दूसरी कंपनी की होती है, तो बहरहाल अच्छे तरीके से साफ सुथरे नमूने से बनाया गया है। तो हम ये पावर केबल है, इसकी पावर केबल को हम ऑन करके भी आपको हम चेक कराएंगे इसको क्या है। तो बहुत ही जबरदस्त और सॉलिड मटेरियल से बनाया गया है फ्रिज। और इसका जो गैस है कंप्रेसर के अंदर, वो R600 ट्रेंडी एनवायरमेंट गैस। सिर्फ अभी इस वक्त 1-2 कंपनीज हैं जिन्होंने ये लॉन्च की, R600 बाकी में नहीं है। तो इसके अंदर ये देखें, वारंटी कार्ड है, आइस क्यूब है और एग स्टैंड। ये वारंटी कार्ड का हम एक छोटा सा वो देख लेते हैं। वारंटी कार्ड पे ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है हमें, सिंपल सा वारंटी कार्ड दिया गया है। और इन्होंने ये अच्छी चीज है कि सिंपल, सादा और खूबसूरत और मजबूत चीज बनाई है। इसकी आप थिकनेस देखें माशाल्लाह से, बहुत ही जबरदस्त यानी कि। और हाँ, एक चीज मैं भूल गया टेक्निकली, कंडेंसर इन्होंने अंदर ही दिया है। पीछे जो आप देख रहे हैं यहाँ से पाइपलाइन कंडेंसर कोई भी नहीं है भाई। क्यों? ये सब इसलिए कि कंडेंसर अंदर देने के लिए, इसलिए कि इसकी शीट की जो लाइफ है, बॉडी की जो लाइफ है वो बढ़ जाए। ठीक है सर, बॉडी की लाइफ कैसे बढ़ जाए, ये भी जो एक क्वेश्चन है। क्योंकि इसके अंदर फॉर्म होती है, फॉर्म में मॉइस्चर जमा हो जाता है, तो मॉइस्चर का उसको ड्राई कैसे किया जाए, तो ये कंडेंसर अंदर देने का मकसद, कंडेंसर गर्म होता है तो जो है ना अंदर मॉइस्चर पैदा नहीं होता। मॉइस्चर ना पैदा होने की वजह से जंग के खतरात बहुत कम हो जाते हैं। शीट की, इसकी बॉडी की लाइफ जो है वो बढ़ जाती है। ये टेक्निकल पॉइंट बिल्कुल है, पॉजिटिव पॉइंट है, बताना जरूर चाहूंगा। मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इस तरह की वीडियोस में आपके लिए लाता रहूंगा इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। अल्लाह।